जंगल के कुछ ऐसे जानवर जो जिनको आपने टीवी पर बहुत देखा ही होगा, लेकिन आज आप पहली बार इनकी आवाज सुनोगे। आखिरी वाली तो बहुत फनी है। नंबर 1, कैसोवेरी दुनिया के सबसे खतरनाक पक्षी जो हमेशा इंसानों पर जानलेवा हमला करता रहता है। ये रही इसकी आवाज। नंबर 2, भेड़िया जो कभी भी इंसानों का गुलाम बनना पसंद नहीं करता और हमेशा अपने झुंड के साथ रहता है। ये रही उसकी आवाज। नंबर 3, लामा माइंड क्राफ्ट खेलने वालों को तो पता ही होता, और ये इंडिया के सड़कों पर दौड़ने वाले ट्रकों की तरह आवाज करते हैं। ये रही इसकी आवाज।